अक्सर जब एक चिड़िया अपना घोंसला बनाती है तो ये वाहियात सांप इनके घोंसले में रखे हुए अंडे को बिना टकाल लिए निकल जाते हैं। लेकिन एक चिड़िया ऐसी भी है जो अपना घोंसले के अंदर एक कोपचा बनाती है सांप को कंफ्यूज करने के लिए। तो इस चिड़िया का नाम है पेंडुलिन टिट और ये अपना घोंसला पेड़ की टहनी पर लटकता हुआ बनाती है ताकि कोई शिकारी इनके घोंसले तक ना पहुंच पाए। और अगर फिर भी बाई चांस कोई इसके घोंसले पर पहुंच जाता है तो भी उसे घोंसले में चिड़िया के अंडे नहीं मिलते, क्योंकि वो घोंसला अंदर से खाली होता है, वो भी सिर्फ सांप के लिए। क्योंकि ये चिड़िया अपने घोंसले में घुसने के लिए दो एंट्रेंस बनाती है, एक रियल और एक फेक। और फेक एंट्रेंस में सांप बेचारा फंस जाता है कि भैया अंडे गए तो गए कहाँ। चलो अब आप भी सब्सक्राइब कर दो ऐसी मजेदार फैक्ट के लिए।